फ्रेंड देख सकते हैं पानी गर्म हो चुका है। अभी हम अंडा देंगे इसमें, और जो मैंने टेप से इसे अटैच करा था वो टेप पिघल चुका है गर्म में। ठीक है, और 5 मिनट बाद हम लोग देखेंगे अंडा गर्म हुआ है या नहीं। अभी तो 5 मिनट हो चुका है, हम अभी बंद कर रहे हैं और अंडा हुआ है या नहीं हम देखते हैं। पहले मैं लाइन ऑफ कर रहा हूँ। यहाँ पर हो गया, देख सकते हैं लाइन गर्म है। पूरी तरह से अंडा उबल चुका है, गरम बॉयल हो चुका है। देख सकते हैं बहुत गर्म है, तोड़ के दिखा रहे हैं। आई बहुत गर्म है भाई, ये देखिए पूरी तरह बॉयल हो चुका है। देख सकते हैं मैंने जो वाटर हीटर बनाया है उस वीडियो को पूरी देखिए और शेयर लाइक कमेंट कर लीजिए। ठीक है, एक पाइप का टुकड़ा लिया है मैंने और उसे हीट देके चपटा कर दिया, और पहले से मैंने 2 होल करके रखा हुआ है, और 2 थम्स अप बोतल का मुंह मैंने काट के रखा हुआ है, और 2 स्टील की पाइप मैंने काट लिया है, और लाइलॉन पाइप का 2 टुकड़ा मैंने काट लिया है, देख ही सकते हैं। और 2 मीटर तार 2.5 का मैंने लिया है, और एक एम सील का पैकेट लगेगा सील करने में, वो भी मैंने लिया, और कुछ पिन मैंने ले लिया। मैंने स्टील की पाइप में एक छेद करके रखा हुआ है, और ऊपर की तरफ भी एक छेद मैंने कर दिया है। जो पिन मैं इसके अंदर पिन को डाल के कैप को टाइट करने के लिए मैंने डाल दिया है, वो ना निकल जाए। पाइप बहुत ढीला है तो निकल सकता है, इसीलिए मैंने ये पीवीसी पाइप के साथ मैंने स्टील पाइप को जोड़ना है। पहले तो हम लाइलॉन का पाइप को स्टील के अंदर घुसा देते हैं, जो कोई भी मेटल का चीज़ में हम पानी गर्म करें तो ना टच कर जाए, इसीलिए मैंने रबर लगा दिया है, पाइप का टुकड़ा मैंने लगा दिया है। तो प्लास्टिक में आप इसको तो कोई बात नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अभी हमें तार को खोल लेते हैं। खोलने के बाद तार को जो दो सिरा है, 2 सिरा को दोनों छेद से एक एक करके निकलना पड़ेगा। निकलने के बाद स्टील का जो पाइप है, स्टील का पाइप का एक सिरे में एक छेद है, उस छेद के साथ इसे अच्छी तरह से मोड़ लेना है, ना खुल जाए। पेंसिल का हाथ मिस्ट करते हैं। ये हो गया इसका हैंडल। मैंने इसे गलती से बांध दिया था, मैंने इसे पहले काट लेते हैं। काट लेने के बाद में पेंसिल जोड़ने के बाद इसे मैं फिर से बांध दूंगा। क्योंकि लाइलॉन का पाइप है उसे ऊपर की तरफ उठा देते हैं। अभी आप देख सकते हैं ये हमारा जो आयरन है वो तैयार हो चुका है। हम कुछ देर बाद कुछ देर के लिए इसे हम छोड़ देते हैं
अभी ये देख सकते हैं ये सूख चुका है। हम इस तार को टेप से बांध देंगे। हेलो फ्रेंड्स, मैंने जो वाटर हीटर बनाया था वो बनाना हो चुका है। मैं आपको दिखा रहा हूँ, और 2 अंडा साइड में भी रखा हुआ है, वो भी हम उबाल के दिखाएंगे। मैं पहली बार ये ट्राई कर रहा हूँ। देखते हैं, अभी लाइन देते हैं करंट, देखते हैं क्या होता है। ठीक है, अभी आप देख सकते हैं पानी में थोड़ी सी हलचल होना शुरू हो चुका है। थोड़ी देर बाद पानी गर्म हो जाएगा, आप अंडा दे देंगे। उसके बाद देखेंगे बॉयल होता है या नहीं। अभी तो 5 मिनट हो चुका है, हम अभी बंद कर रहे हैं, और अंडा हुआ है या नहीं हम देखते हैं। पहले मैं लाइन ऑफ कर रहा हूँ यहाँ पर। अभी हम पानी को बाहर फेंक देंगे, फेंक देने के बाद देखेंगे अंडा हुआ है या नहीं। देख सकते हैं तोड़ के दिखाते हैं। देख ही सकते हैं अंडा हो चुका है।